हेलो दोस्तों, वेलकम टू मिंट ऑटोमोटिव। आज मेरे पास टोयोटा की इटियोस आई हुई है जिसमें स्टार्टिंग ट्रबल आ रहा है। तो चलिए हम लोग स्कैन करते हैं फर्स्ट गाड़ी को, फिर बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने स्कैनर्स को कनेक्ट कर लिया है। चलिए देखते हैं फॉल्ट कोड क्या बता रही है। इसमें बता रहा है फॉल्ट कोड P1228 मॉल फंक्शन ऑफ फ्यूल पंप सिस्टम, P0091, P1604, P0090। हाँ, इसका फ्यूल प्रेशर रखिएगा जिसमें हमको प्रॉब्लम आ रहा है।